माशाल्लाह माशाल्लाह, थैंक यू। तोड़ दो। एक मिनट, इसको नीचे तोड़ो। इधर को खुला मत। हाँ रखो, इधर रखो, इसको रख के यहाँ तोड़ो, यहाँ रखो। डालो इसको अंदर, इसको पहले डालो। डाल दो, डाल दो। क्या नाम है जी आपका? थोड़ा जोर से यार, क्या करने आए हो यहाँ? हैं बताओ। ये जी दो बच्चे हैं, कियान है और ये बच्ची है प्यारी सी माशाल्लाह। ये अपना जो है चंदा इकट्ठे करने वाला बॉक्स कह लें आप, इसको जो भी कह लें, ये यहाँ लेके आए हैं बच्चे डोनेट करने के लिए। ये इसको हाथ में गड़ गया। इधर देखो, ये बच्चों की मेहनत है जो अपनी वो चीज के पैसे से बचा बचा के रखते हैं। और ये माशाल्लाह इनकी तरफ से जो है ये सारा सैलाब ज़दगान का जो फंड है हमारा सीतपुर चौक कैंप उसमें जा रहा है जी। माशाल्लाह माशाल्लाह, थैंक यू।